हेलो दोस्तों, मैं आर के मिश्रा आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में जिसका नाम है आर के एम फॉर यू। दोस्तों आज हम आपके सामने एक अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। दोस्तों एक्चुअली ये एक 3.5 ऑडियो जैक हेडफोन है, माइक्रोफोन कनेक्टर है दोस्तों, एडेप्टर मोबाइल टैब के लिए मीन्स ऑफ मतलब ये अपन मोबाइल से माइक को कनेक्ट नहीं कर पाते एक्चुअली, तो ये उसके लिए मंगाया है कनेक्ट करने के लिए, ताकि माइक अपन मोबाइल से रिकॉर्डिंग कर सकें और वॉइस रिकॉर्डिंग कर सकें दोस्तों। चलिए दोस्तों, इसको ओपन करके देखते हैं ये कैसा प्रोडक्ट है, कैसा क्या है इसके अंदर। ये देखिए दोस्तों, ये इसका बिल वगैरह आया है। चलो इसको साइड पे रख लेते हैं, तो इसमें खोल के देखते हैं इसमें क्या है। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छा पीस है। मैंने एक्चुअली बहुत वेबसाइटों पे देखा था, मतलब इतना चीप नहीं मिला मेरे को दोस्तों। ये इस पर रेट तो दोस्तों देखिए, ये देखिए दोस्तों, इस पर रेट तो 298 लिखे आई है, बट ये मेरे को 199 रुपीज़ का पड़ा है, 199 रुपीज़ का पड़ा है दोस्तों। चलो इसको ओपन करके देखते हैं दोस्तों। काफ़ी महंगे महंगे आ रहे थे ये, एक्चुअली ये चीज़ ही अलग है। ये एक्चुअली आपको वो तो मिल जाएगा 1 मतलब 1 से 2 को कनेक्ट करने वाला, बट लेकिन ये माइक और ऑडियो दोनों कनेक्टर है दोस्तों। ये इस तरीके का आपको बहुत कम मिलेगा दोस्तों, और वो भी इतनी अच्छी कीमत पर 199 रुपीज़ का। तो दोस्तों बहुत अच्छा है, आप भी इसको मंगवा सकते हैं। अगर आपको ये मंगवाना है तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे छोड़ दूंगा दोस्तों, आप वहाँ पर जाके डायरेक्ट इसको मंगवा सकते हैं दोस्तों। थैंक यू दोस्तों। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।